पूरा फोन ले खड़े हो जले ये मेरा संदीप उस्ताद है और ये हम खोल रहे हैं इसका हेड और ये अभी निकाल देंगे बाहर इसको। कौन उस्ताद है? ये इसका हेड बाहर निकाल देंगे भाई। सिक्का डीजल का ये निकल गया भाई, ये निकल गया भाई सिक्का हेड। ले भाई 4 नंबर सिलेंडर में दिक्कत है, 4 नंबर सिलेंडर काम नहीं दिखा रहे हैं। ये 4 नंबर सिलेंडर में इसकी प्रॉब्लम है भाई। ये देखो ब्लैक हो गया इसका और ये सारे लाल हो रहे हैं। घुमाइए एक बार, नीचा बढ़ जाएगा। घुमाना एक मिनट, घुमाइए तो सर। राड बैंड है 4 नंबर की, कनेक्टिंग रोड बैंड है 4 नंबर की। घुमाओ उस्ताद जी। अच्छा जब ये नहीं काम कर रहा भाई, नीचा है ये 4 नंबर की राड बैंड है इसकी। इसका डीजल नहीं चल रहा अच्छे से। देख ये काम करने लग रहा है यहाँ पे है, बाकी सारे सही है। घुमा दो उस्ताद जी, घुमा दो उस्ताद जी, संदीप उस्ताद जी घुमा दो। घुमाओ। चलो और चलो और चलो और चलो और चलो और चलो और चलो चलो चलो। क्या हो गया? हा? और जाने दे, चलो चल। घूमता तो है को नहीं ऐसे, कोई नहीं घूमेगा। चल रात टेढ़ी नहीं इसलिए घूमना, दूसरी साइड घुमाइए। रात टेढ़ी है इसकी इसलिए नहीं घूम रहा भाई। ये रात टेढ़ी है इसकी इसलिए नहीं घूम रहा। 4 नंबर पिस्टन काट ले बार बार। बड़ी राड लेके घुमा दे, बड़ी राड लेके दौड़ मार। बड़ी राड दे दे सर, बड़ी राड दे ला, बड़ी राड। चलो भाई मिस्त्री पाइप डाल के जोर मार दियो। हाँ आ गया वापसी ले, वापसी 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 दूसरी साइड। चलो और चलो, बस आगे ले, थोड़ा पीछे, बस थोड़ा और थोड़ा और थोड़ा और थोड़ा और थोड़ा और